की बात हो रही है। Yes, my dear बच्चो, good morning, assalamu alaikum. Once again, your humble servant is with you. So today, I'm feeling very happy because my heart is saying, you people are doing a very good job. So now, बच्चे, very seriously, and I'm expecting that you doing a very, I am taking my lecture very honestly. So first of all, I want to give a little bit of introduction about whatever I taught you, I mean last week. Hey, bachcho, in this series, I taught you first of all chapter number 7. Chapter number 7, we saw the sweet memory of Catherine. Me, Gypsy, having a memory about Catherine. He is thinking a lot of incidents in the past. He is thinking, I mean, about Dunster, about Rushton, Ogilvy, and about Kuruman War, Waterloo War, and so many incidents. But as after it, we saw in chapter 8. Chapter 8, on the 1st April 1898, Cathy and the son died. So in this condolence, Chips was shocked. His condition was more than word. His condition was out of order. So now he is feeling a very crucial condition. But converse to the chapter 7 and 8. In chapter 9, we are watching Mr. Chips yesterday. I studied to you that Chips is now in a mean restoration. Chips is now coming alive. Chips is back in his life. His life is going to change. In chapter 9, page 1, yesterday I taught you Chips now changing the settlement. Chips is now changing the house. So he wants to leave the mastership, but the headmaster persuaded him, don't leave in this way, it's your business. In this way, you may be able to kill the time very noisily. So Chips changed his mind. So Chips is back and carry on the mastership. So furthermore, we are watching, no doubt, Chips is about 15. So his hair has grown white. So many students taken him in a class of old man. So a naughty boy, Noyler, anyway, Noyler called him old man. But another side, Chips is not old. He still may able to score a 50, hit a 50 runs in cricket field. He is a very smart, very clever, very active physically. Another way, in a 50, according to the Chips, no one is old. He is still feeling quite young. And yesterday I taught you, Chips is giving us so many examples. He is saying, the Chancellor in 82, in 82 running the university. So many students, whenever he is coming in mind, and he is giving example in 90, even above 90, so many people are active. So now furthermore, at the end of the page number, chapter 9, page 1, he said, he is feeling very satisfaction. He said, I'm proud of Brookfield, and Brookfield is my proud. So he is enjoying and taking advantages and privileges by the seniorities. So he is getting highly reverence regard in the eyes of staff as well as to other. Now, today, I'm teaching chapter number 9, page 2. Chapter number 9, page 2. I have written up key points. Okay? I will tell you the 10 things related to the chapter number 9, page 2. So today I'm going to wind up the chapter. In case chapter isn't going over and out, tomorrow I will wind up the chapter and I will give you important question of chapter number 7, 8 and 9 with the discussion. I will explain all important questions why more. So in chapter 9, page 2, we are watching, there are given the condition of Mr. Chips gone. Mr. Chips gone is a very poor, in shabby condition. It's a tour and Mr. Chips is always gathered it again and again. And secondly, we are watching
Chips is going to discuss his glasses. His glasses old style and steel rim and style of the Chips. Okay, how he is taking Army the roll call. So furthermore, we are watching Chips in this scene. A lot of students still used to take a 100+ student day in one course. So he is missing them a lot and saying where they have gone. I have made them in one thread. Many make Dori me proyatha. Now where they have gone, my kids. So this is showing Chips has a great love, intense love, deep love for the student. So for the more we are watching, here is showing the Chips at the end of the chapter 9, page number 2. So Chips is orthodox style. Chips has a style of cold kind. So now for the more we are watching, there are one of the mean honorable personality of the city, Lloyd George. He was the ex-student of the Chips. He is coming to visit the school. Whenever the Lloyd George on the stage, Chips gave a highly touchy remarks to that person. All the headmaster and the staff were shocked. But later on, the George was happy and respect to the Chips. So everybody later on came to know he was the old student of Mr. Chips. So at the end, we are watching. Chips is saying, according to the age, I have a lot of facility, because in this age, whenever you are saying or giving a remarks, you are formidable. यानी इस एज में अगर कोई भी बात कर दी जाए तो वो काबिले मुआफी होती है. मेरे बच्चों, I'm going to read the chapter and translate with the general noun. So yesterday I taught you page number 20, end of the page number 20. So today I'm going to start page number 21 in the beginning. So in the beginning we are watching his return. He wore his gown till it was almost too tattered to hold together. अभी तक वो गौन वो पहनता था जो बड़ा पुराना और जगह जगह से फटा हुआ था. टैटरिंग गौन शैपी इन रेस पुअर कंडीशन फटा पुराना. When he stood on the wooden bench by the hall step to call a roll, फिर वो एक बहुत बड़े हॉल में एक चबूतरे पर खड़ा हो जाता हाजिरी लगाने के लिए. It was in the year of mistakes of the abandonment. इस तरह ये उसके लिए बड़ी हैरानी लगा था. Habitual, he held the school list. एक आदमी में उसने स्कूल की लिस्ट पकड़ी होती. Long sheet covering over a board, और फिर उस शीट को उसने हाथ में घुटमटा किया होता. और each boy, फिर वो एक व्हाइट बोर्ड पे लगा देता. हर लड़का आता, पास गुजरता, spoke his own name, और अपना नाम बोलता, Chips to verify and tick off on the list, और Chips उस लिस्ट पर टिक का निशान लगा देता. That verifying a glance was an easy and favorite subject of mimicry throughout the school. इस बात को देखकर सारा स्कूल हंसता था. ए बच्चों, मिमिक्री होता है नकल उतारना. मिमिक्री में मॉकरी, पैरोडी, स्ट्राइक, कोशिश करना, नकल उतारना, कॉपी करना. स्टीलिंग स्पेक्टेकल्स स्लिपिंग, अक्सर कार उसकी जो लोहे की फ्रेम वाले एनिंग थी वो स्लिप होकर नाक से नीचे आ जाती. आईब्रो लिफ्टेड वन आर लिटिल हायर देन अदर, तो एक बार ऊंची दूसरी नीची करके वो देखता. गेज हाफ रेप्ट, और इसमें वो बड़ा ही बेखुद सा नजर था. रैपिड का मतलब होता है मेरे बच्चों ऐसा बंदा जो स्पेल बाउंड हो, ऐसा बंदा जो नजर आए बड़ा मदहोश हो. उसके बाद हम देखते हैं हाफ क्विजिकल, और ये सारी सूरतें हाँ बड़ी एक सवालिया सच्चाई होती, क्वेश्चनिंग फॉर्म में होती, कि किसी को पता ना चल जा कि ये क्या कहने लगा है. एंड ऑन अ विंडी डे विद द
gone and white here, and the school is splattered in uproarious confusion. The whole things become a foaming torn sandwich in between. After game and the turn of the classes, जब हवाएं चलती थी उसका गौन उसके पाल और उसकी लिस्ट इस तरह फटफड़ाती कि उसका शो सब लड़कों के लिए एक बहुत ज्यादा मजाक का पास बन गया। ये बच्चों तीन चीजें थी जो चिप्स की देखकर लड़के बहुत एंजॉय करते थे। वो नंबर वन एक चीज ये थी कि उसकी ऐनक, और दूसरा उसके बाल फटफड़ाते थे और लिस्ट फटफड़ाती थी, और इसको देखकर बच्चे बहुत एंजॉय करते थे। सम ऑफ दोस नेम्स अभी तक उसको कुछ नाम याद थे। इन अ लिटिल स्नैच ऑफ वर्ड्स वो एक गीत की शक्ल में, धुन की शक्ल में अक्सर रिकॉर्ड टू द ओवर आफ्टर वर्ड विदाउट एनी एफर्ट ऑफ मेमोरी, बगैर याद किए उनको एक धुन की शक्ल में ले लेता था। आगे मेरे बच्चों लड़कों के नाम हैं, हो सकता है उसकी प्रोनाउंसिएशन में फर्क पड़े लेकिन कोई मीनिंग नहीं उनका, मैं फिर भी पढ़ता हूँ। एंसवर एडवर्ड एवनो ओके, और उसके बाद बॉब कॉक्स बैग्स बर्नार्ड्स ओके, बेसल थ्वाइल बैटिसवे एंड बियकल्स बेडफोर्ड मॉशल एंड वेंटले बेस्ट, ये सारे लड़कों के नाम हैं, ये सारे नाम उसको याद। फिर आगे और नाम लेता है, अनदर वन अंसले वेलेस वेडहम्स वैक्सटॉफ विलियमस्टन वाटर्स प्रिमस, ये भी नाम है मेरे बच्चों, सारे नाम लेता है। एंड अनदर फिर कुछ और नाम भी लेता है, दैट कंप्लाइज एज द यूज टेल इज द फोर्थ ग्राम, जो ये थे लैटिन स्टेम एक्सीलेंट एग्जांपल ऑफ हेक्सामीटर, ये आठ नाम एग्जामीटर था आठ, वो बड़े धुन के साथ लेता था। वो आठ नाम ये थे मेरे बच्चों, लेंस कॉस्टर लॉटन और लैम्बियर लॉटन बॉस्टवर्थ एंड मैकनॉयल्स एंड मेंसफील्ड, इन आठों को बड़े धुन से लेता था ये बच्चे। इस सारी बातों का मतलब है कि चिप्स को अपने स्टूडेंट से इतना प्यार था कि सारे नाम उसको बहुत सारे एक धुन की तरह याद थे। अब सबक एंड की तरफ जा रहा है, वे हैड देयर गॉन, ये सब कहाँ चले गए, ये मेरे बच्चे कहाँ चले गए। ही ऑफन पॉन्डर्ड, वो अक्सर इस पर गौर करता, थिंक करता, पॉन्डर का मतलब तो गौर करना। दोज थ्रेड ही हैड वंस हेल्ड टुगेदर, जिस इंसानों को उसने एक ही धागे में धुन में बांधा था, अब पता नहीं कहाँ चले गए। हाउ वर दे स्कैटर, ये कहाँ कहाँ बिखड़ गए। सम टू ब्रेक अदर टू वेव इन टू अनोन पैटर्न, और ये सारे एक ही लड़ी में डूबे थे जो अब सब बिखर गए। द स्ट्रेंज रैंडमनेस ऑफ द वर्ल्ड रिक्वायर्ड हिम, ये सारी चीजों ने दुनिया की अफरा तफरी ने उन्हें एक दूसरे से दूर कर दिया। दैट रैंडमनेस which never would so long as the world lasted give a meaning to the courses again, फिर दोबारा एक धुन की शक्ल में उनके नाम देता है। अब सबक बिल्कुल एंड के आखिरी पैरे में है बच्चों, पेज नंबर 21 ऑलमोस्ट लास्ट पैराग्राफ, जो लंबे वाला है। बिहाइंड द फील वन मे अ ग्लिम्स ऑफ माउंटेन, अब मेरे बच्चों इसके अंदर चिप्स दो ही बातें बता बयान कर रहा है अगले चैप्टर में। एक ब्रूकफील्ड का मंजर जो पीछे के पहाड़ है, दूसरा एक वाक्य बयान करता है प्रोबोर, वो लोग होते हैं बच्चों प्रोबोर, वो लोग होते हैं प्रोबोर, ये मेरे बच्चों वो लोग होते हैं जो साउथ अफ्रीकन थे, साउथ अफ्रीकन थे, और इनसे किसी वजह से इंग्लैंड वाले नफरत करते थे, तो लेकिन चिप्स नफरत नहीं करता था। उसी वाक्य को बयान किया गया है एंड बिहाइंड द ब्रुकफील्ड, ब्रुकफील्ड के पीछे एज अ वन वे ग्लिम्स ऑफ माउंटेन, पहाड़ों का एक सिलसिला नजर आता है। बिहाइंड अनदर माउंटेन व्हेन द मिस्ट क्लियर, खासकर जब जो धुंध है
वो जट जटती है. ही सॉ द वर्ल्ड ऑफ चेंज एंड कंफ्लिक्ट, और एक वो जी तरह की कश्मकश में मुबतला हो जाता. ही सॉ, उसने देखा, मोर देन ही रियलाइज्ड, यहां तक के महसूस किया, विद द रिमेंबर्ड आईज ऑफ कैथरीन, कि एकदम उसको कैथरीन आती महसूस होती है. आज कहती आती है मुझसे सुन, अब बच्चों में तेज पढ़ूंगा, टाइम थोड़ा है, लेकिन मुश्किल नहीं आ गया भाई, अब कर दे रहे हैं बच्चों. बट शी है लेफ्ट इन विद द होमलेस एंड द पॉइस एंड अकॉर्ड विद लेविट इज नॉन इन वर्ड इमोशन, लेकिन अपने ख्यालों में उसके बारे में सोचता रहता. इट वाज टिपिकल टू हिम, ये उसका खास तरह का स्टाइल था. ही डिड नॉट शेयर जनरल जीपो बिटरनेस, और वो बड़े जनरल उदास में मंगेश टू द बोन, कभी कभी बोर्ड के खिलाफ भी बोलता. नॉट टू ही वाज अ प्रो बोर, हालांकि वो कोई प्रो बोर नहीं था, ही वाज अ फार्टी ट्रेडिशनल बट दैट, लेकिन वो एक खास किस्म का चीप रस्मी आदमी था. इट इज लाइक टू काइंड ऑफ द पीपल, लेकिन उन लोगों को पसंद नहीं करता था वर प्रो बोर, जो प्रो बोर के बारे में बातें करते थे. बट स्टिल इट डिड क्रॉस इन माइंड, कभी कभी उसके जेन में आता कि बोर वर अगेंस्ट टू स्ट्रगल, कि साउथ अफ्रीका में बड़ी जद्दोजहद की इंग्लैंड के खिलाफ, क्यों ये सिमिलरिटी दो अ सर्टेन इंग्लिश स्पीकर का हीरो, लेकिन आज भी सबको याद है इंग्लिश हीरो के खिलाफ इन्होंने बात की, इन्होंने फाइट की. इसके बाद आगे बताया गया हॉवर्ड, वो एक ऑफ इंस्टेंस हॉवर्ड, वो एक उनका एक हीरो था, उसके लिए कहा जाता है इंग्लिश हिस्ट्री बुक हीरो में इसका नाम मिलता है मेकअप इंस्टेंस. और मिसाल के तौर पर कुछ और नाम भी हैं जिनमें करेक्टर्स का नाम है. ई मस्ट ट्राई टू शो इज द फिफ्थ फॉर्म ऑफ सजेस्टिंग बस, बट दे ओनली थॉट इट वाज वन ऑफ हिज लिटिल जॉब. बाद में ये बात उनके लिए चिप्स के लिए मजाक बन गई कि चिप्स तो भाई जो इंग्लैंड के खिलाफ लोग हैं उनसे भी प्यार करते हैं. हाउएवर हेयर हेयरटिकल हेयरटिकल तो खैर हुआ थी, ये माइट बी अबाउट बोर्ड, पता चला कि वो बोर्ड के खिलाफ नहीं है. ही वाज ऑथर डक्स और मिस्टर लॉयड, यहाँ उसका कोई रवायती इंसान लॉयड जॉर्ज के बारे में नजर आता है. फेमस बजट, एक मशहूर बजट के मौके पर ही डिड नॉट केयर टू आइदर ऑफ देम, जिसकी उसे बिल्कुल परवाह नहीं थी. इयर्स लेटर कुछ साल के बाद एलजी मीन लॉयड जॉर्ज केम टू गेस्ट एज ए चीफ गेस्ट ब्रूकफील्ड में आया. तो ब्रूकफील्ड में जब आया बच्चों, चिप्स हैड टू बीइंग अ प्रेजेंट, चिप्स ने उसको इस तरह पेश किया या आया पेश हुआ, मिस्टर लॉयड जॉर्ज आई एम रियली ओल्ड एनफ, हे चिप्स, अब तुम चिप्स उसको कहते हैं लॉयड जॉर्ज को, कि तुम अब इतने बड़े हो गए हो, रिमेंबर यू आर अ यंग मैन, लेकिन अभी भी तुम एक बच्चे हो मेरी नजर में. हम आई कन्फेस दैट यू सीम टू मी, लेकिन मुझे पता है तुमने तरक्की बड़ी कर ली है और ग्रेट डील, लेकिन ये सारा कुछ कोई बड़ी बड़ी कामों के साथ हुआ है, मीन करप्शन के साथ हुआ है. द हेड स्टैंड पर जो हेडमास्टर था वो खड़ा ये सुन रहा था, ही रादर अगस्त को परेशान हो गया बड़ा, लेकिन एल जी लॉ, लेकिन जो लॉयड जॉर्ज था वो हंस दिया, क्योंकि वो चिप्स का एक पुराना शौकीन था. एंड मोर देन एनीवन ड्यूरिंग द सेरेमनी एंड फॉलो, और सारी सेरेमनी अच्छे तरीके से पाए तकमील तक पहुंची. जस्ट लाइक चिप्स एक्चुअली आखिर में बताया, आखिरी लाइन में पेज नंबर 22 पे हो चुके एंड में, जस्ट लाइक चिप्स वाज अ कंडम आफ्टरवर्ड, इसके बाद चिप्स के बारे में मशहूर हो गया. ही गेट्स अवे विद इट, उसका एक खास तरीका था. सपोज दैट एज एनीथिंग टू से एनीबॉडी इज इट राइट, इस उम्र में किसी से भी कुछ कैसी गलती पर कोई सजा ना मिलती. मीन चिप्स एक सीनियर बंदा था, इसलिए कोई ऐसी बात भी कर देता बुरी ना मनाई जाती. अब बच्चों दो मिनट में, नाउ चैप्टर इज ओवर एंड आउट, चैप्टर नंबर 9 इज नाउ ओवर एंड आउट. सो थ्री थिंग्स आई एम गोइंग टू टेल आर रिपीट अबाउट दिस चैप्टर. हियर इज शोन लाइवनेस एंड एस्पिरेशन ऑफ चिप्स, चिप्स इज नाउ बैक इन लाइफ, चिप्स इज अगेन लुकिंग अ वेरी मोटिवेटिव, चिप्स इज लुकिंग अगेन वेरी एक्टिव. सो वंस मोर वी आर वाचिंग चिप्स इज वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड इन दिस वे. एंड थर्ड, चिप्स इज मिसिंग अ लॉट टू स्टूडेंट. सो बच्चों नाउ टुमारो आई विल गिव यू द क्वेश्चन विद द डिस्कशन.
chapter number 7, 8, 9, I will write on and discuss. But you people have to keep in your mind. Hey, mere bachcho, don't waste the time. Always be serious and utilize your time very properly. And always think what we are doing for the parent. Don't ignore the parent. Always give a super priority in his life, in your life, to the parents and teacher. And always schedulize your life. You will see there will be a great revolution in your life, and you will be able to in a very good position, because top is always empty for you. Just only need to fight, only need to hard work. And best of luck, be a good student. I'm wishing Mr. Isaac Javed and wishing and praying all of you. You may be able to touch in sky, kissing sky of the world, and so many hundred of successes occur in your life. May God speed you. Have a nice time. Okay, bye bye, Tata. Isaac Javed.